वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइज ये मेरी चौथी वीडियो। आई होप यू गाइज आप लोगों को मेरे वीडियोस पसंद आ रहे होंगे। सो मैं अनबॉक्सिंग करे जा रहा हूँ। सो गाइज इस वीडियो में भी हम लोग अनबॉक्स करने वाले हैं, जो कि बहुत ही व्लॉगिंग के लिए कीमती चीज़ होती है, गोरेलापॉड। सो गाइज ये है कुछ बड़ा सा पार्सल, ये दिख रहा है आप लोग, फ्लिपकार्ट। सो गाइज इसको हम लोग अनबॉक्स करेंगे। सो चलो पहले वीडियो को स्टार्ट करके फिर अनबॉक्स करते हैं। ओके सो चलो इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कैसा प्रोडक्ट है। सो पहले आप लोगों को ये दिखा देते हैं। कुछ खड़ी है, बिल है, इनको साइड में रखते हैं। पहले प्रोडक्ट की बात करते हैं। ओके सो गाइज ये पहले मिलता है हमें एक होल्डर, जो कि फ़ोन होल्डर होता है। सो गाइज इसको साइड में रखते हैं। ये हमारा गोरेलापॉड। सो इसको भी खोलते हैं। ओके सो गाइज मैंने इसको ओपन कर लिया है, इसको साइड में रखते हैं। ये हमारा गोरेलापॉड। सो चलो पहले होल्डर लगाते हैं। सो वीडियो गाइज ये मैंने अनबॉक्स करके सेट कर लिया है। सो गाइज ये गोरेलापॉड, जो कि मैं अपने हाथ में लेकर बाहर कहीं जाऊंगा तो व्लॉगिंग कर सकता हूँ। सो गाइज ये काफ़ी अच्छा है, मूव भी कर लेता है। ये देखो गाइज, इसको मैं ऐसे कर लेता हूँ। सो गाइज ये कुछ ऐसा हो चुका है, बिकॉज हमने पैसा दिया है तो अच्छा प्रोडक्ट मिलना चाहिए। सो गाइज अभी मैं अपना फ़ोन इसमें सेट करता हूँ, बताता हूँ। I hope you guys enjoyed this video. If you did, make sure to subscribe my YouTube channel. See you guys next video.